आज हम बात करेंगे खर्राटों के बारे में। खर्राटे यानी कि स्नोरिंग। स्नोरिंग किन लोगों में ज़्यादा होता है? ये पुरुषों में ज़्यादा होता है महिलाओं की अपेक्षा। ये होता है इनमें वजन ज़्यादा होता है, यानी कि ओवरवेट जो होंगे, हाइपोथायराइड हो सकता है, नेजल पैसेज कम हो सकता है उनका, जैसे कि जो चौड़ाई है नैरो हो सकता है वो कम होगी उसकी नेजल पैसेज, यानी कि जो आपके सांस लेने की जगह है वो थोड़ी कम होगी। एनाटॉमिकली ये स्ट्रक्चर आपका ही सही नहीं होगा। बाय बर्थ होता है कई लोगों को, और कई बार अल्कोहल कंजम्पशन करते हैं लोग, यानी कि जो अल्कोहल ज़्यादा पीते हैं, ड्रिंकिंग ज़्यादा करते हैं, स्मोकिंग करते हैं ज़्यादा। आपको कोल्ड हो सकता है इसी तरह का, किसी तरह कोई एलर्जी हो सकती है, उसकी वजह से खर्राटे आते हैं। कई बार पता ही नहीं चलता खर्राटे लेने वाले को कि हम खर्राटे भी ले रहे हैं। ये दूसरा ही बताता है उसको कि आप कितने ज़्यादा खर्राटे लेते हैं। खासकर जो स्लीपिंग पार्टनर है वो आपको इस चीज़ की तरफ बताएगा कि आपको ये परेशानी हो रही है, क्योंकि जो खर्राटे है उसको पता ही नहीं है इस बात का। और दूसरे को ज़्यादा परेशान है क्योंकि वो सिर्फ खर्राटे की वजह से सो ही नहीं पाता है, खासकर महिलाएं। नेजल पॉलिप की वजह से हो सकते हैं, कई बार आपका बच्चों में टॉन्सिल्स होते हैं उनकी वजह से हो सकता है बच्चों में खर्राटे प्रॉब्लम। इसके अलावा स्लीप डिस्टर्बेंस हो सकता है, पर्टिकुलर सही से स्लीप नहीं आती, नींद डिसऑर्डर रहता है, नींद की परेशानी है, नींद ढंग से नहीं आ रही है उसको। और किसी किसी को फैमिली हिस्ट्री हो खर्राटे लेने की, यानी कि किसी परिवार में पहले से खर्राटे लिए जाते हैं तो उन लोगों में ज़्यादा टेंडेंसी होती है इस चीज़ की। कॉम्प्लिकेशन कई बार इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जैसे परेशानी बता रही हूँ क्या क्या हो सकती है। मॉर्निंग हेडेक रहेगा, यानी सर दर्द बहुत ज़्यादा रहेगा सुबह के टाइम उठने के बाद। कंसंट्रेशन नहीं कर पाएगा, मेमोरी रहेगी आपकी, कंसंट्रेट एकाग्र नहीं हो पाएगा। पढ़ाई लिखाई करते हैं बच्चे तो उसको मन नहीं लग पाएगा उस चीज़ में। कई बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि बच्चा परफॉर्म अच्छा नहीं कर पा रहा है, वो इसकी वजह से नहीं, कई बार ऐसा नींद डिस्टर्ब ही है उसकी तो वो सो नहीं पाया। इंक्रीजिंग रिस्क आता है बच्चों के अंदर, बिहेवियर चेंज ज़्यादा होता है, एंगर बढ़ सकता है, गुस्सा ज़्यादा बढ़ सकता है, क्योंकि नींद पूरी नहीं है तो गुस्सा तो आना ही। हाइपरटेंशन का खतरा बढ़ जाता है, ग्रेटर रिस्क हो जाता है हाइपरटेंशन का। कब लगता है कि परेशानी ज़्यादा बढ़ रही है, उन लोगों को ज़्यादा होती है जैसे उठने के बाद सर दर्द, बताया मैंने, जैसे सुबह का सर दर्द होता है, कई बार गला खराब लगेगा, हमें गला खराब हो रहा है, तब हम डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है। तो मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी आज इसके लिए, वो आप इस्तेमाल करेंगे, और जो साथ में आपको मैं मैनेजमेंट बता रही हूँ वो भी करेंगे। अगर वजन ज़्यादा है तो उसे कम करने की कोशिश करेंगे, और अगर आपको लगता है कि हाइपोथायराइड वगैरह है, कोई थायराइड की प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए भी आप टेस्ट कराएंगे और अपना पर्टिकुलर ट्रीटमेंट लेंगे। अगर लग रहा है हमें कि नेजल प्रॉब्लम हो रही है, नेजल पॉलिप वगैरह, नाक में परेशानी है, बच्चों टॉन्सिल्स है, तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट कराएंगे। और अपना जो बिस्तर है आपका उसका सर ऊंचा रखेंगे, यानी कि रेस करेंगे, हेड आपका ऊंचा होना चाहिए, कम से कम 4 इंच आपका। और अपनी नींद आप पूरी करेंगे, नींद प्रॉपर होनी चाहिए, इनफ स्लीप लेंगे आप जरूरी, क्योंकि ज़्यादातर जो प्री स्कूल होते हैं उनमें बच्चों में आपके 10 से 13 घंटे चाहिए सोने के लिए, और जो आपके स्कूल वाले बच्चे होते हैं, जो स्कूल जाने वाले बच्चे, 9 से 12 घंटे कम से कम, और जो आपके टीन एज बच्चे हैं आपके 8 से 10 घंटे सोए कम से कम। इसलिए कम से कम आपको घंटे कम, और जो एडल्ट्स हैं उनको कम से कम 8 या 6 से 7 या 8 घंटे आपको सफिशिएंट होते हैं, और यही आपको अगले दिन बूस्ट करते हैं, अगले दिन काम करने के लिए तैयार करते हैं। तो इसलिए नींद प्रॉपर होनी चाहिए, पूरी होनी चाहिए, और इसके लिए आपको स्नोरिंग, आपको खर्राटे दूर करने पड़ेंगे। जो चीज़ें मैंने बताई हैं आपको ये चीज़ करें, और जो आपको मैं मेडिसिन बता रही हूँ उनका इस्तेमाल करें, कम से कम हफ्ता भर खाएं, फिर बताएं मुझे किस तरह आपको लग रहा है, कितना फर्क है कितना नहीं, क्योंकि ज़्यादातर सभी के लिए आजकल आम समस्या होगी। पहली मेडिसिन है आपकी ओपियम 30। आप इसे इस्तेमाल करेंगे, वही जिसे मैं पहले बता चुकी हूँ। आपको अगर लिक्विड फॉर्म में मिलती है तो सुबह शाम, अगर ज़्यादा परेशान तो 3 टाइम भी कर सकते हैं उस दवाई को। अगर डाइल्यूशन है, अगर वो आप ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में है, दानों के फॉर्म में, 3 बार लेंगे, 6-7 गोलियां। और अगर आपकी डाइल्यूशन के फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में है, तो 2 बूंदें आपको दिन में 3 बार। जिस तरह परेशानी कम होगी तो 2 बार कर सकते हैं और 1 बार भी कर सकते हैं। दूसरी मेडिसिन लेमनामाइनर क्यू, ये उन पेशेंट ज़्यादा है जिनको नेजल प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, यानी कि नेजल पॉलिप वगैरह होता है जिनके, उनको ज़्यादा यूज़ करते हैं वो। तो उनके लिए आपको सुबह शाम लें 10-10 बूंदे, आधा कप पानी के अंदर, और साथ में ओपियम लेंगे तो वेल एंड गुड। अगर दोनों मेडिसिन साथ लेंगे तो और भी अच्छा इफेक्ट देंगे आपको। और आप ये मेडिसिन लें और फिर मुझे बताएं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।